हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे टेक्निकल जे यूट्यूब फैमिली में। ये जो आज मॉडल है क्या है, सोनालिका का मॉडल है। देखिए आप, सोनालिका DI-753 का ये मॉडल है। क्या होता है दोस्तों, ज़्यादातर किसान भाइयों का ट्रैक्टर चलाते वक्त ऑटोमेटिकली स्टार्ट बंद हो जाता है। यानी कि यदि वो ट्रैक्टर को ऑफ करके ब्रेकफास्ट के लिए जाता है तो वो जब वो स्टार्ट करने निकलता है तो ट्रैक्टर बंद हो पड़ता है। ऐसा क्यों होता है? कई बच्चे आके जो ट्रैक्टर पे बैठ जाता है और जो ये गियर बॉक्स ये सब छेड़खानी करने की वजह से जो ट्रैक्टर का निचला हिस्सा है, जो आप लोग देख सकते हैं, ये सेंसर खराब हो जाता है। ये सेंसर खराब होने की वजह से ये ट्रैक्टर स्टार्ट होना बंद हो जाता है। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये चाबी लगा है ट्रैक्टर पे, देख सकते हैं आप लोग। अभी मैं स्टार्ट करूंगा इसको, देखिए स्टार्ट करके दिखाता हूँ। देखिए स्टार्ट नहीं होता ये ट्रैक्टर। तो इसमें ज़्यादातर क्या होता है किसान भाइयों का कि ऑटोमेटिकली ट्रैक्टर जो है ये स्टार्ट होना बंद हो जाता है। तो इसमें किसान भाई क्या करे या फिर ट्रैक्टर को कैसे स्टार्ट करे, आज मैं बताऊंगा कि इस ऐसे हालात में किसान भाई लोग ट्रैक्टर को कैसे स्टार्ट करें। सबसे पहले किसान भाई लोग ध्यान दें, ये जो सेंसर है ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे लगा हुआ होता है। इसको आप लोग ऐसे हटा लीजिए। हटाने के बाद जो आप लोग ऐसे ये देख सकते हो, ये जो पिन है ये पिन एल्युमिनियम का है। ये पिन आप लोग लेके देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे देखिए। यहाँ पे ये जो एल्युमिनियम पिन है, जो एल्युमिनियम का तार है, ऐसे इस टाइप का बना के आप लोग यहाँ पे लगा सकते हैं। और लगाने के बाद देखिए इसको ऐसे ही खुला छोड़ दीजिए। ये सेंसर है ना यहाँ पे, ये यहाँ से आता है और इसको हटा के ऐसे लगा लिया। अब चलो ट्रैक्टर को स्टार्ट करके देखते हैं स्टार्ट होता है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए ये जो चाबी है, हमने इसको ऑन किया। अब स्टार्ट करके देखते हैं। देखिए अभी आप लोग देख सकते हैं ये ट्रैक्टर ऐसे करने पे स्टार्ट हो गया। तो ऐसे करके आप लोग इसको, इस ट्रैक्टर को ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।